हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप यू आर डूइंग वेल। सो हमने स्टार्ट करी है अपनी कार्डियो सीरीज़। सो आज हम पढ़ेंगे इसमें हार्ट साउंड्स। ठीक है, कितने टाइप के हमारे हार्ट साउंड्स होते हैं। सो देयर इज़ अ 4 टाइप्स ऑफ द हार्ट साउंड्स। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं S1 को वो हम बोलते हैं लव, S2 दैट इज़ डब, एंड S3 वेंट्रिकुलर गैलोप, एंड S4 एट्रियल गैलोप। ठीक है, ये चार के चार जो हार्ट साउंड हैं हम इन्हें नॉर्मल हार्ट साउंड कंसीडर करते हैं। ओके, दैट इज़ अ नॉर्मल हार्ट साउंड्स। ओके, जो फर्स्ट है हमारा लव साउंड, जिसे हम S1 बोलेंगे। ठीक है, जिसे हम S1 बोलेंगे, जो कि हमारा लव साउंड है ड्यू टू द क्लोजर ऑफ AV वेल्व। AV वेल्व्स क्या होते हैं? एवी वेल्व्स वो होते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व्स। ठीक है, जैसे लाइक ट्राइकैस्पिड्स हैं और बाइकैस्पिड्स हैं। एवी का मतलब है एट्रिया और वेंट्रिकुलर के बीच की जो वेल्व होती है। ठीक है, लाइक दिस, जैसे ये हमारे हार्ट के 4 चैम्बर्स हैं। ठीक है, 4 चैम्बर्स आप इनके मान लो। ये हमारा राइट साइडेड है, ये हमारा दैट इज़ अ लेफ्ट साइडेड। ओके, ये हमारे एट्रियम है और ये हमारा वेंट्रिकुलर है। ठीक है, जो एट्रिया और वेंट्रिकुलर को जोड़ने का काम करता है उसे हम बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व। तो इन दोनों के बीच में जो प्रेजेंट होते हैं इन्हें हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। ओके, तो हमारा जो एस साउंड है, S1 साउंड है, वो कैसे आता है? S1 इज इक्वल टू T1 प्लस M1। T1 डिनोट करता है ट्राइकस्पिड को और M1 डिनोट करता है हमारा बाइकस्पिड को। ठीक है, जिसे हम बोलते हैं मिट्रल वेल्व भी बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा डब साउंड, दैट इज S2 ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एरोटिक एंड पल्मोनिक वेल्व। ठीक है, जो हमारा एरोटिक होता है, ये बोलते हैं जिसे पूरे बॉडी में हमारा ब्लड सर्कुलेशन जाता है, और पल्मोनिक वेल ये है। ठीक है, इनसे हम क्या कहते हैं? सेमी लूनार वेल भी बोलते हैं। ओके, और इसको हम किस फॉर्मूला से डिनोट करते हैं? S2 इज इक्वल टू 1 2 प्लस P2। इसे हम बोलेंगे S2, जिसे हम बोलते हैं डव। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू फॉर द वॉचिंग।